अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम नाज़रीन आफ़ियत से होंगे। मैं हकीम मोहम्मद मोहसिन फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। उन लोगों के लिए एक नायाब नुस्खा लेकर आया हूँ जिन लोगों को खांसी रहती है, काली खांसी हो या बलगमी खांसी हो या धसके वाली खांसी हो। ये नुस्खा इन तमाम खांसियों में मुफीद है और नुस्खा बहुत ही आसान है। तो नुस्खे को नोट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, कमेंट और शेयर करें। नुस्खा ये है कि फिटकरी लेनी है। फिटकरी को लेकर उसको अच्छी तरीके से बारीक करनी है, उसका सफ़ूफ बनाना है। सफ़ूफ बनाने के बाद तकरीबन 1 रत्ती के करीब फिटकरी को लेनी है और उसी के हमवज़न उसमें चीनी मिलानी है। यह खुराक छोटे बच्चों के लिए है और बड़े आदमी को चाहिए कि वो 2 रत्ती ले और उसी के हमवज़न उसमें चीनी मिलाए और इसको सुबह शाम ले। इंशाअल्लाह उसकी खांसी को आराम होगा और वो अपनी इस बीमारी से शिफा पाएगा।